हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इस तरीके का एक्सप्लोजन वीडियो बना सकते हैं ब्लेंडर 2.81 में बिल्कुल आसानी से। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको ब्लेंडर 2.81 को ओपन कर लेना है। और अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को इस तरह से एक्सप्लोड करना चाहते हैं तो इसके लिए उस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों, मैं इसी क्यूब में आपको एक्सप्लोजन करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है, देन एडिट मोड में जाइए और उसके बाद आपको जो ऑब्जेक्ट है उसको सब डिवाइड करना है। तो राइट क्लिक करिए, देन सब डिवाइड पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ सब डिवाइड का ऑप्शन आएगा तो इस पर क्लिक कर दीजिए। देन नंबर ऑफ कट्स यहाँ पर आपको बढ़ा देना है और फिर से राइट क्लिक करिए, देन सब डिवाइड और फिर से राइट क्लिक कीजिए, देन सब डिवाइड। तो जब ये ऑब्जेक्ट एक्सप्लोड होगा तो जितने छोटे इसके जो फेसेस हैं उतने ही छोटे जो पार्टिकल्स एक्सप्लोड होंगे। तो उसके बाद ऑब्जेक्ट मोड में आ जाइए, देन ऑब्जेक्ट पर जाइए, देन क्विक इफेक्ट्स, देन क्विक एक्सप्लोड। तो जैसे ही आप क्विक एक्सप्लोड पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर मॉडिफायर और पार्टिकल सिस्टम ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर अब एंड की वैल्यू को बढ़ा देना है। जितनी ज़्यादा आप एंड की वैल्यू को बढ़ाएंगे उतनी ही धीरे वो ऑब्जेक्ट एक्सप्लोड होगा। तो यहाँ पर एंड की वैल्यू मैं 70 कर देता हूँ और लाइफ टाइम की वैल्यू को 10 कर दीजिए और फ्रेम स्टार्ट की वैल्यू को 3 कर दीजिए। देन प्ले करके देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये अनइवन तरीके से एक्सप्लोड हो रहा है। तो हमें लेफ्ट से राइट की ओर इसको एक्सप्लोड करना है। तो इसके लिए हम इसमें टेक्सचर को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करिए, देन टेक्सचर पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर न्यू पर क्लिक कर दीजिए। देन यहाँ पर आप टेक्सचर्स टैब में आइए और टाइप में इसको ब्लेंड कर दीजिए। देन प्ले करके देख लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, अभी भी ये ढंग से नहीं हो रहा। तो हमें क्या करना है, मॉडिफाई टैब में जाइए, देन यहाँ पर रिफ्रेश पर क्लिक कर देना है। अब प्ले करके देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब ये ढंग से हो रहा है, लेकिन अभी भी इसके जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत बड़े हैं। तो इसको हमें छोटा करना है। तो इसके लिए पार्टिकल सिस्टम के टैब में जाइए, देन यहाँ पर नंबर की वैल्यू दी गई है। तो यहाँ पर 100 है। आप जितनी ज़्यादा वैल्यू को बढ़ा देंगे उतने ही छोटे इसके पार्टिकल्स हो जाएंगे। तो यहाँ पर नंबर की वैल्यू मैं 15,000 कर देता हूँ। तो अब प्ले करके देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो पार्टिकल्स हैं वो छोटे हो गए हैं। अगर आप और छोटी पार्टिकल्स करना चाहते हैं तो एडिट मोड में जाइए, देन इसको राइट क्लिक करिए, देन सब डिवाइड कर दीजिए। देन ऑब्जेक्ट मोड में आइए और नंबर की वैल्यू को 20,000 कर दीजिए। तो देखिए दोस्तों, जो पार्टिकल्स हैं वो और छोटे हो गए हैं। लेकिन दोस्तों, हमें इस तरह से एक्सप्लोजन इफेक्ट बनाना है। तो इसके लिए मॉडिफायर टैब में आइए, देन अलाइव पर टिक है तो इसको अनटिक कर देना है। देन रिफ्रेश पर क्लिक कर दीजिए और अब प्ले करके देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो क्यूब जो है वो एक्सप्लोड हो रहा है, लेकिन उसके पार्टिकल्स नीचे गिरते हुए नहीं दिख रहे। तो दोस्तों, इस तरह से आप इस इफेक्ट का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद पार्टिकल सिस्टम के टैब में आइए, देन कैची को एक्सपेंड करिए और अपनी एनिमेशन को बेक कर लीजिए। तो दोस्तों, बेक करने के बाद अब इसमें कलर देना है और इसको रेंडर करना है। तो इसके लिए रेंडर्ड व्यू में आइए। तो दोस्तों, अब लाइट को सिलेक्ट कर लीजिए, देन इसको अच्छे से सेट कर लीजिए। तो जी प्रेस कीजिए, देन वाई और इसको इस तरह से प्लेस कर दीजिए। अब कैमरा व्यू में जाने के लिए 0 प्रेस कीजिए अपने नंबर पैड पर, देन एन प्रेस कीजिए, व्यू पर जाइए, लॉक कैमरा टू व्यू पर क्लिक कर दीजिए।
देन इसको आप अच्छे से सेट कर लीजिए। देन कैमरा व्यू से निकलने के लिए 0 प्रेस कीजिए अपने नंबर पैड पर। अब इसको कलर करना है तो इसको सिलेक्ट करिए, देन मटेरियल्स टैब में आइए, देन यहाँ माइनस पर क्लिक कर दीजिए, देन न्यू पर क्लिक करिए। देन आप इसको कुछ भी कलर दे सकते हैं। वर्ल्ड टैब में आइए और इसका कलर ब्लैक कर दीजिए। रेंडर इंजन के टैब में आइए, देन आप इसको साइकिल्स भी कर सकते हैं। देन उसके बाद आउटपुट सेटिंग कर लेते हैं, तो आउटपुट टैब में आइए, देन यहाँ पर आउटपुट आपको डेस्कटॉप कर लेना है और फाइल फॉर्मेट आपको FMPEG वीडियो कर लेना है। उसके बाद अपन को एंड वैल्यू को सिलेक्ट करना है, तो इसके लिए यहाँ पर देख लेते हैं कि कहाँ अपना वीडियो एंड होगा। तो लगभग 75 की फ्रेम पर अपना वीडियो एंड हो जाएगा। तो यहाँ पर एंड की वैल्यू आपको 75 कर देनी है। देन उसके बाद रेंडर कर देना है, तो रेंडर पर आ जाइए, देन रेंडर एनिमेशन पर क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों इस तरह से आप एक्सप्लोजन इफेक्ट का वीडियो बना सकते हैं ब्लेंडर 2.81 में बिल्कुल आसानी से। और अगर आप ब्लेंडर एनिमेशन हिंदी में सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।